बर्तमान आम सहित रही पुरी उपजिलापाल भव तारण साहू रही। सर प्रथम कथा मुझे जानवा चाहिए बर्तमान जो उच्छेद प्रक्रिया जारी रही केपरी जारी रही कौन सब ये उच्छेद परिसर भितर आसूची जो सकाल आम प्रोसेस आरंभ होती जो सब अनसेफ पर्सन थिला सेगुड़ा सब आमर क्लीयर कराऊँ से आम चारिड़े बैरिकेडिंग लगे जो कहा कई लोक असुविधा न हो से ये करूँ आमर R&B हूँ सीनियर ऑफिशियल्स आसछन्ती पुलिस अरेंजमेंट करा जायछि भक्त मैंने जो शांति श्रृंखला आसिक मंदिर को दर्शन करने व्यवस्था करी कई जमी असुविधा न पड़े क्योंकि जो भाई आम शांति श्रृंखला जिन करवा कौन किसी असुविधा ना तेज आज जहाँ उच्छेद प्रक्रिया रही आज निर्दिष्ट भाव कौन कौन सब उच्छेद हबार योजना रही जो देखुं जो फ्रंट पर्सन जो अनसेफ पर्सन था तार करा चलती जो पछपट एवं जो पछपटे जो माने मठर जो बाहर पर्सन जो हूँ बाउंड्री वाल थिला से बाउंड्री वाल पूरा पूरी डिलाप्लेटेड कंडीशन रे होची अनसेफ होकर सेगुड़ा को चली तेणुक ठीक भाव में आमर जो गुड़ा जो अनसेफ पर्सन रही तार करा तो बर्तमान सर जो मठर महंत बर्तमान सुधा भितर बसुँच से कबाट किली रही कि जेहेतु गोटे पटे एमआर मठर उच्छेद कार्य आरंभ हो सारे अंपटे महंत कबाट खोलना तो प्रशासन कौन आलोचना होती सहित जेहेतु महंत सेवा पूजा करने कथा सेवा पूजा कर किसी असुविधा नहीं कौन आलोचना कौन है प्रशासन सहित सब आलोचना आम रही तेणुक महंत जेहेतु से माने ठाकुर रही हूँ पूजा अर्चना चलती पूजा कर सर आ गोटे जिनस सी कौन पे कबाट खोलिकी बाहर ना कौन पे तार किसी निर्दिष्ट कारण रही कि मुझे कहली पूजा अर्चना चली पूजा से जेहेतु मठ जेहेतु पूजा नीति सब रही तेज जो मठर मुख्य बिल्डिंग भंगा जीव से बाहर बोले किसी प्रतिश्रुति देते जो शुणु जड़े पूजा करने दायित्व पूजा सी कर सहित किसी असुविधा नहीं सर मोर कहवा कथा जो मुख्य बिल्डिंग जो भंगा जीव से सर तापर आमर जो आउ गोटे प्रश्न है जो 75 मीटर जो रही से 75 मीटर पेरीफेरी सर एक्जाक्टली कौन कौन आसुची किसी निर्दिष्ट भाव कहीपर फोकस कराऊँ मैप प्लान डिजाइन कराऊँ कौट जगार कौन आसो से अनुसार आम करूँ थैंक यू सर जी आप देखते आम सहित थे पुरी उपजिलापाल थे जी आमको कहते कि पुरी जो बर्तमान जो उच्छेदर जो धारा रही से उच्छेद भितर कौन कौन सब रही आग को जो उच्छेद कार्य जारी रही किपरि पुरी कैमरा पर्सन निरंजन मोनालिसा मिश्र ओडिशा लाइव।